हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल अर्चनास विलेज किचन में। आज की वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ काढ़ा बनाने की रेसिपी, जो छोटे बड़े सबको बहुत पसंद आएगी। दोस्तों, समय और हालात से आप वाकिफ़ ही हैं। इस समय हमें अपने घर परिवार के सदस्यों, रिश्तेदारों, अपने सभी जानने वालों से जो भी घरेलू नुस्खे वगैरह के बारे में जो भी जानकारी है उनके साथ शेयर कीजिए। जहाँ तक हो सके उनकी हेल्प कीजिए। दोस्तों, चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आप हमारे साथ वीडियो में बने रहिएगा। तो यहाँ पे हमने एक बर्तन ले लिया है काढ़ा बनाने के लिए और इसे हमने गैस पे रख दिया है। यहाँ पे हमने 2 गिलास पानी हम काढ़ा बनाने के लिए लेंगे और 1 गिलास हमने डाला है और उसी गिलास से हम दोबारा दोनों गिलास पानी डाल देंगे और पानी में अच्छा सा उबाल आने देंगे और फिर उसके बाद जो भी इसमें पड़ेगा वो हम बाद में डालेंगे। और जब तक पानी में उबाल आता है, यहाँ पे सारी चीज़ें आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे दालचीनी का टुकड़ा है, काली मिर्च है, 3 लौंग लिए हमने और छोटा सा अदरक का टुकड़ा लिया है हमने। और ये चीज़ें काढ़ा में बहुत ज़रूरी होती है। और यहाँ पे हमने तुलसी के पत्ते लिए हैं। तुलसी के पत्ते के अनेकों फ़ायदे हैं, आप जानते ही हैं। और काढ़ा वगैरह में तुलसी का पत्ते का यूज़ करना ही चाहिए। और इसे हम अब खलबट्टा लेंगे और इसे हम खलबट्टे में डाल के कूट लेंगे अच्छी तरह से। और इसे जब हम कूट के उसमें डालते हैं तो इसका जो मतलब इसे जब डाल के पकाएंगे तो बहुत अच्छे से ये पक जाता है और इसका जो रस होता है पानी के अंदर चला जाता है काढ़ा में और इसका फ्लेवर बहुत उसमें पक के तैयार हो जाता है, तो पीने में भी अच्छा लगता है। और इस तरह से सारे जब हम कूट के मिला लेंगे तो खड़ा नहीं रहेगा और बहुत अच्छे से पकेगा। यहाँ पे हम इसे निकाल लेंगे, कूट के हमने तैयार कर लिया है। बहुत इजी तरीके से एक काढ़ा तैयार हो जाता है और बिना झंझट के तैयार हो जाता है। पानी हमारा बॉयल हो चुका है और अब हम इसमें जो हमने कूट के तैयार किए हैं वो हम इसमें मसाले जो हैं डाल देंगे। और पानी जब गर्म होता है तो उसके बाद इसमें हम जो भी इंग्रेडिएंट्स काढ़ा बनाने के लिए डालते हैं तो वो अच्छी तरह से पकता है। और यहाँ पे हमने 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, मतलब 1 चम्मच में 4 भाग आप करेंगे तो 1 भाग हमने हल्दी पाउडर लिया हुआ है और इसे हम डाल देंगे। हल्दी पाउडर काढ़ा में बहुत ज़रूरी होता है और वैसे भी हल्दी पाउडर का यूज़ करना ही चाहिए। और यहाँ पे तुलसी के पत्ते को मैं इस तरह से तोड़ के इसमें डाल दूँगी। और तोड़ के जब तुलसी के पत्ते को डालते हैं तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है काढ़ा में। और इसे हम चलाते हुए इस तरह से पका लेंगे और बहुत अच्छी तरह से हमें काढ़ा को पकाना है, बहुत जल्दीबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है और इसे हमें इस तरह से पकाते रहना है। दोस्तों, अगर आप इस तरीके से काढ़ा बनाएंगे तो बड़े क्या बच्चे भी बड़े मज़े से पी लेंगे, क्योंकि बच्चे काढ़ा पीने के नाम पर आनाकानी करने लगते हैं। तो ये तरीका आप अपना सकते हैं, क्योंकि बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, उनका इम्यूनिटी पावर बहुत ज़्यादा नहीं होता। अगर घर में किसी को भी सर्दी खांसी है तो भी इस काढ़ा को आप बनाकर दे सकते हैं, बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। सुबह शाम दोनों टाइम आप बना के पी सकते हैं। और बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो उन्हें इस काढ़ा में थोड़ा सा दूध मिला के उन्हें पिला सकते हैं और उन्हें भी कोई नुकसान नहीं करेगा, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होगा। और यहाँ पे इस तरह से काढ़ा हमारा पक चुका है। तो यहाँ पे अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा गुड़। और गुड़ डालने से ये होता है कि बच्चे थोड़ा सा मीठा लगेगा तो काढ़ा पी लेंगे आराम से। और आप चाहें तो गुड़ डालने की जगह अगर बड़े लोगों के लिए बना रहे हैं तो बड़े तो कैसा भी पी लेते हैं। नमक अगर डाल के आप बनाएंगे तो वो भी बहुत अच्छा होगा और बहुत फ़ायदेमंद होगा। और लेकिन हमने इसमें गुड़ डाला है ताकि बच्चे भी पी लें आराम से और बड़ों के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। गुड़ तो वैसे भी हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और इस तरह से गुड़ को हम पकने देंगे। गुड़ जो है पकते हुए जब काढ़ा पकेगा तो उसमें आसानी से गल जाएंगे। और यहाँ पे हमने आधा नींबू लिया है, लेकिन आधा नींबू पूरा हम नहीं डालेंगे, इसमें हम
1 चम्मच की इतना इसमें निचोड़ देंगे। आप देख सकते हैं नींबू जो है बस 1 चम्मच जितना मैंने इसमें निचोड़ा है, ज़्यादा नहीं डाला है नींबू इसमें। और अब इस तरह से हमने सारी चीज़ें इसमें डाल दी है और गैस को हम बंद कर देंगे। काढ़ा हमारा बन करके तैयार है दोस्तों। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगा इसे बनाने में और इस तरह से देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत बढ़िया आया है और बहुत अच्छे से ये पक के तैयार हुआ है। आप इसे गरम गरम हल्का गरम जैसा पसंद करते हैं वह उस तरीके से आप इसे पी सकते हैं। और इस समय में तो बहुत ज़रूरी है काढ़ा, आप रेगुलर लेते रहिए दोस्तों, बहुत आपके शरीर के लिए और जो इस समय माहौल चल रहा है उसके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों ये काढ़ा की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगी हो काढ़ा बनाने की तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर लीजिएगा। और दोस्तों मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में अलग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, खुश